शहर से दूर एक पुराने सुनसान घर में रोहन अपने दोस्तों के साथ वीकेंड बिताने आया था। घर सदियों पुराना था और उसके बारे में तरह तरह की डरावनी कहानियां मशहूर थी। पहली रात सब लोग बैठकर बातें कर रहे थे जब अचानक उन्हें ऊपर के खाली कमरे से बिना आवाज के झूले के हिलने की आहट सुनाई दी। रोहन ने मजाक में उसे छोड़ दिया, ये सोचकर कि ये पुराना घर है और हवा से आवाज आ रही होगी। अगली सुबह उन्होंने पाया कि उनकी कार की चाबी किचन के काउंटर पर थी, जबकि रोहन को पूरा यकीन था कि उसने रात को उसे अपने ट्राउजर की जेब में रखा था। सबने इसे भूल समझकर नजरअंदाज कर दिया, लेकिन उस रात सोते समय रोहन की आंख खुली। पूरे घर में सन्नाटा था। तभी उसने अपने कमरे के दरवाजे पर धीरे धीरे नखून से खुरचने की आवाज सुनी। आवाज बिल्कुल उसके बिस्तर के पास से आ रही थी। रोहन की सांस रुक गई। उसने हिम्मत करके दरवाजा खोला। दरवाजे के बाहर कोई नहीं था, बस वहां एक गीली मिट्टी का निशान था, जैसा कि कोई बाहर से अंदर आया हो। रोहन ने झट से दरवाजा बंद किया और चैन की सांस ली, लेकिन जब उसकी नजर सीलिंग पर गई तो उसके होश उड़ गए। सीलिंग पर उस गीली मिट्टी से उल्टी तरीके से एक नाम लिखा हुआ था, रोहा। वो समझ गया कि वो आहत और वो निशान जिसे उसने नजरअंदाज किया था उसकी ही तरफ इशारा कर रहे थे। उस रात उसने पलक भी नहीं झपकी। सुबह होते ही वो और उसके दोस्त वहां से निकल गए, उस अनजानी आहत को हमेशा के लिए पीछे छोड़कर। उन्होंने फिर कभी उस सुनसान घर की तरफ मुड़कर नहीं देखा।